दिखाई नहीं मिली माँ। कोर्ट ले जाने से पहले यहाँ लेकर आ गए। हे भगवान, क्या मतलब? ये क्या हो रहा है भगवान? तू हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहा है? एसपी साहब बाहर खड़े हैं। हे भगवान, मुझे बस 5 मिनट दिए। हमें फिर छोड़ के चले जाओगे? जवाब दो पार्थी, बोलो, चुप क्यों हो? बोलो, तेरे जवाब दो पार्थी, होगी बेटा, जवाब दो पार्थी, चुप क्यों हो? इतनी देर क्यों लगा रहा वो? सर मैं जाकर चेक करके आऊं क्या? नहीं रुको, मैं देखता हूँ। मेरी हाय लगेगी पार्थी, सबको, कीड़े पड़ेंगे उन्हें और चलो चलते हैं। दोबारा भी नहीं होगा। सर, ये मेरी माँ है सर। ये बीमार रहती हैं।